हेलो दोस्तों, एग्जाम वॉर में आप सभी का स्वागत है। हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नई वीडियो जो हमारी स्टैटिक से रिलेटेड होगी, यानी कि ये हमारी वीडियो है स्टैटिक पार्ट 1। इसमें आपको अलग अलग तरीके के अलग अलग क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे जो आने वाले टाइम में जितने भी हमारे पेपर है, खासकर मेन पॉइंट किन पे है, रेलवे, एनटीपीसी और ग्रुप डी में बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं पहला क्वेश्चन आपको बोलने जा रहा हूं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया। देखिए क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया। देखिए स्वतंत्र भारत यानी कि 1947 को स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया। षणमुखम चेट्टी ने। किसने पेश किया। षणमुखम चेट्टी ने पेश किया। अगर मैं बात करता हूं इससे रिलेटेड और टॉपिक की, 1950 यानी कि गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था। जॉन मैथाई ने। किसने पेश किया था। जॉन मैथाई ने। और यह आपका हो गया गणतंत्र भारत और स्वतंत्र भारत का। सबसे ज्यादा बार बजट किसने पेश किया है। सबसे ज्यादा बार बजट पेश किया है मोरारजी देसाई ने। किसने पेश किया है। मोरारजी देसाई ने पेश किया है 10 बार यानी कि 2 बार हाफ बजट इन्होंने पेश किया है और 8 बार फुल बजट पेश किया है। ठीक है, थोड़ा सा बजट के बारे में और जानकारी लेते हैं। देखिए 1803 में सबसे पहले बजट कहाँ पर आया, फ्रांस में। और वो बजट किस लिए आया था। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की चीजों को देखने के लिए कि हम क्या इंपोर्ट कर रहे हैं क्या एक्सपोर्ट, उसका बजट बनाने के लिए ये सबसे पहले 1803 में फ्रांस में आया। लेकिन अगर हम बात करते हैं बजट के जनक की, यानी कि बजट सबसे पहले पूर्ण रूप से कहाँ से आया, वो आया था इंग्लैंड में। कहाँ पर आया था, इंग्लैंड में। और भारत में सबसे पहले बजट लाने का श्रेय किसे मिला, जेम्स विल्सन को। किसे को मिला, जेम्स विल्सन को। तो ये सब आपका प्रोसेस है, बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वतंत्र भारत का, गणतंत्र भारत का सबसे ज्यादा बार मोरारजी देसाई ने इन्होंने। उसके बाद एक बात करते हैं शून्य बजट के बारे में। शून्य बजट क्या होता है कि 0 से 100% तक बनाने में हमें जो बजट की तैयारी लगती है उसे हम शून्य बजट कहते हैं, यानी कि शून्य से स्टार्ट करते हुए बजट को बनाना। शून्य बजट सबसे पहले भारत में कौन लेकर आया। सबसे पहले राजीव गांधी सबसे पहले शून्य बजट पेश किया। कब, 1987-88 में। 1987-88 में। उसके बाद थोड़ी सी और बात करते हैं कि 1924 में, 1924 और 25 के बजट में आम बजट से, जो पूरा बजट होता है उससे रेल बजट को अलग कर दिया गया था। आम बजट और रेल बजट को अलग कर दिया था 1924 और 25 में। उसके बाद मोदी सरकार ने 2017 में इसे फिर से एक कर दिया था कि रेल बजट और आम बजट जो है वो एक साथ पेश किया जाएगा, यानी कि एक ही प्रोसेस में। ठीक है, तो ये सब आपको बजट से रिलेटेड चीज होगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इसमें और कुछ खास है नहीं बताने के लिए। ठीक है, तो एक क्वेश्चन से आपको कितनी सारी चीजें पता चली, पहला बजट और शून्य बजट के बारे में। ठीक है, एक क्वेश्चन और अगला लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन है आपका बिलोंगिंग बुक। हाल ही की बात है, अभी एक तरह से करंट भी कह सकते हैं आप थोड़ा सा। बिलोंगिंग बुक किसकी द्वारा लिखी गई है। बिलोंगिंग बुक किसके द्वारा लिखी गई है। बिलोंगिंग बुक लिख देता हूं मैं, मिशेल ओबामा। बिलोंगिंग बुक किसने लिखी है, मिशेल ओबामा ने। मिशेल ओबामा कौन है। मिशेल ओबामा बराक ओबामा की वाइफ है।
मिशेल ओबामा बराक ओबामा की पत्नी है, जो हमारे अमेरिका के यानी कि यूएस के 44th प्रेसिडेंट थे। कौन थे? 44 प्रेसिडेंट थे, 44th। और इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी? इनकी बुक थी द ड्रीम ऑफ माई फादर। बहुत ही अच्छी बुक थी ये, द ड्रीम ऑफ माई फादर। उसके बाद बात करते हैं मलाला यूसुफजई। ये इन्हें 2014 में 17 वर्ष की उम्र में शांति का नोबेल प्राइज मिला था। शांति के लिए नोबेल प्राइज मिला था, जो अभी नोबेल प्राइज चल भी रहे हैं, काफी को मिल भी चुके हैं। ठीक है, सबसे कम उम्र की नोबेल प्राइज विनर थी ये। इनके साथ ही 2014 में ही और शांति पुरस्कार इनको मिला था। इनकी जो बुक थी, इनकी बुक थी आई एम मलाला। आई एम मलाला इनकी बुक थी। और एक बुक और बहुत अच्छी थी, और भी एक बुक और थी, मैन इज अ पॉलिटिकल एनिमल। मैन इज अ पॉलिटिकल एनिमल। ये किसकी बुक थी? ये बुक थी एरिस्टोटल की। ये किसकी बुक थी? एरिस्टोटल की। तो देखिए कितनी बुक के बारे में पता चला हमें। 4-5 बुक के बारे में हमारी बात हो चुकी है। चलिए इसमें इतना ही। एक क्वेश्चन और देखते हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन आपका बन रहा है यहाँ पर कि संगठन के बारे में, यानी कि काफी क्वेश्चन आते हैं संगठन के बारे में भी, कि इसका संगठन कहाँ पर है, इसकी शुरुआत कब हुई थी। तो इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इस्लामिक सम्मेलन संगठन यानी कि OIC, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन। ठीक है, इसमें कितने देश है आपके? इसमें 57 देश है। और 1971 में इसकी स्थापना हुई थी। कहाँ पर? सऊदी अरब में, सऊदी अरब के जेद्दा में। और 2019 में इसका जो अभी सम्मेलन हुआ, 2019 में अभी इसका सम्मेलन हुआ, वो कहाँ पर हुआ है? सऊदी अरब के मक्का में। कहाँ पर? मक्का में। ठीक है, ये आपका हो गया। उसके बाद एक क्वेश्चन और है बहुत अच्छा। इसके जो हेड है, हेड देखिए, हेड कभी कभी पूछ लेता है। इसके हेड है यूसुफ अल ओकमिनिक। यूसुफ अल ओकमिनिक इसके हेड है। इसके बाद एक क्वेश्चन और लेते हैं, WHO की स्थापना कब हुई? WHO की स्थापना हुई 1948 में। 1948 में। कहाँ पर? इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? देखिए इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? सऊदी अरब में। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा में। कहाँ पर? जेनेवा यानी कि स्विट्जरलैंड में। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। और इसके सदस्य कितने हैं? 195 इसके सदस्य है। टोटल 195 इसके सदस्य है। और टेड्रोस, कौन? टेड्रोस ओस्मान
टेड्रोस ओस्मान इसके हेड। ठीक है, तो थोड़ा सा और देखते हैं इस और भी रिलेटेड इससे मिलते जुलते और भी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। एक ऑर्गेनाइजेशन और है बहुत अच्छा, ILO, इंटरनेशनल, इन्हें आप लिखते रहिएगा, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1919 में और 1969 में इन्हें इस संगठन को नोबेल प्राइज भी मिल चुका है, नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। इसमें सदस्य कितने हैं? इसके सदस्य आपके 185 और इसके हेड कौन है? इसके हेड है आपके गाय राइडर। ठीक है, इसके जो हेड है आपके गाय राइडर है और इसका जो हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर भी जेनेवा में ही है। कहाँ पर है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। ठीक है, इसके हेड मैंने बता दिया। OIC आपका ये हो गया। उसके बाद बात करते हैं ADB, एशियाई डेवलपमेंट बैंक। 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। 67 इसके देश है, 67 इसके देश है। इसका हेडक्वार्टर है मनीला में, मनीला यानी कि फिलीपींस, मनीला फिलीपींस। ठीक है, मेंबर इसके 67 हो गए। 1966 में इसकी स्थापना हुई। ADB, एशियाई डेवलपमेंट बैंक, मनीला फिलीपींस में। इसके हेड कौन है? ताकीको नोकाओ इसके हेड है। उसके बाद बात करते हैं एक और की, यूनेस्को। किसकी बात करते हैं? यूनेस्को। देखिए, यूनेस्को की स्थापना, यूनेस्को एक आपका जितने भी हमारे विश्व धरोहर है उनकी एक सूची जारी करता है, वो है। और इसके हेड कौन है? इसकी स्थापना हुई थी आपकी 1946 में। 1946 में 193 इसके देश है इसमें शामिल। और इसके हेड कौन है? एंड्रयू ओजले इसके हेड है। अभी जोधपुर को यूनेस्को में शामिल किया गया है। ठीक है, तो ये इसके हेड हुए। 1946 में इसका संगठन था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है आपका पेरिस में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? पेरिस में। ठीक है, ये आपके संगठन हो गए। एक संगठन और बचा है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। उस संगठन का नाम है वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन और वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, WTO, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। कब? 1975 में इसकी स्थापना हुई। मैड्रिड, स्पेन में इसका हेडक्वार्टर है। 158 इसके सदस्य हैं। इसको 158 कितने हैं इसके सदस्य? 158 इसके सदस्य हैं। और पास्कल लैमी इसके हेड है। ठीक है, तो ये तो हो गया जितनी भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन है और उनके हेडक्वार्टर, उनके हेड, ये सब हो गए हमारे। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। जैसे ये क्वेश्चन था बहुत अलग पहले से, ऐसे ही बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके। देखिए, पुराने जो पेपर हो चुके हैं वहाँ से कुछ क्वेश्चन वहाँ से भी लिए गए हैं, जो आने वाले पेपर में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके साबित होने वाले हैं। और
आगे भी इसके पार्ट आएंगे, उन्हें जरूर देखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, टिहरी बांध किस नदी पर है? टिहरी डैम, टिहरी बांध, टिहरी बांध किस नदी पर है? टिहरी बांध है आपका भागीरथी नदी पर। कहाँ पर? भागीरथी नदी पर। भागीरथी नदी पर टिहरी डैम है। भागीरथी नदी यानी कि टिहरी डैम कहाँ पर है? उत्तराखंड में। और कहाँ से निकलती है ये निकलती है आपकी गंगोत्री हेमनद, गंगोत्री हेमनद से। एक रिवर की बात और करते हैं हम, जिसका नाम है बहुत इंपॉर्टेंट, गंगा। गंगा कहाँ से निकलती है? गोमुख से। और गोमुख से निकलने के बाद फरक्का डैम, डैम की बात कर रहा हूं मैं, फरक्का डैम इस नदी पर है। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? कोलकाता। ठीक है। उसके बाद बात करते हैं गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना। यमुना कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री से। और भारत की सबसे प्रदूषित नदी, सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? यमुना ही है। और इस पर डैम कौन सा है आपका? इस पर डैम है कौन सा? गांधी सागर डैम। ठीक है। तो ये हो गया आपका एक क्वेश्चन और है, एक नदी और है। ये नदी है गोदावरी। गोदावरी कहाँ से निकलती है? नासिक, महाराष्ट्र। और इस पे कौन सा डैम है? जायकवाड़ी डैम। कौन सा डैम? जायकवाड़ी इस पे डैम है। ठीक है। तो ये हो गया आपके कुछ डैम इंपोर्टेंट। उसके बाद बात करते हैं हम उसके बाद क्वेश्चन होगा आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो है परमाणु विद्युत घर के बारे में। परमाणु विद्युत घर के बारे में देखिए, पहले मैं लिख लेता हूं। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। गुजरात में आपका काकरपारा 1993 में ये बना था परमाणु विद्युत घर। कहाँ पर? सूरत में। महाराष्ट्र की बात करते हैं। महाराष्ट्र की अगर हम बात करते हैं 1972 में, महाराष्ट्र में 1972 में कहाँ पर? मुंबई में क्या बना? तारापुर। सबसे बड़ा और सबसे पुराना जो परमाणु विद्युत घर है वो तारापुर ही है। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश में 1991 में बुलंदशहर में नरोरा विद्युत घर बना। गुजरात राजस्थान की बात करते हैं। राजस्थान में कब बना? 1972 में ही बना
पर वो पुराने वाला है, इससे भी पुराना था। राजस्थान में काबर चित्तौड़गढ़ में, काबर चित्तौड़गढ़ में किस नाम से, रावत भाटा के नाम से परमाणु विद्युत घर बना। ठीक है, ये हो गया आपके, ये बहुत यहाँ से क्वेश्चन जरूर फंसेगा, ये आपके एनटीपीसी या ग्रुप डी में यहाँ से क्वेश्चन जरूर फंसेगा। परमाणु विद्युत घर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप नोट कर लीजिए। ठीक है, अब बात करते हैं कुछ इम्पोर्टेंट डेज की। 12 अगस्त वर्ल्ड विश्व युवा दिवस, विश्व युवा दिवस। इस बार जो बनाया गया 12 अगस्त को विश्व युवा दिवस, उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम थी ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन, ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन। उसके बाद एक और क्या मनाया जाता है? 25 जनवरी को क्या मनाया जाता है? नेशनल वोटर्स डे। इस बार इसकी थीम क्या थी? कोई मतदाता ना छूटे, कोई मतदाता ना छूटे। उसके बाद 12 अगस्त को विश्व युवा दिवस मनाया जाता है। 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस बनाया जाता है, राष्ट्रीय युवा दिवस बनाया जाता है। भाइयों, आपको एक कमेंट में लिख के मुझे ये बताना है कि राष्ट्रीय युवा दिवस जब इस बार बनाया गया था उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम क्या थी? एक क्वेश्चन और था, 8 मार्च को, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, 8 मार्च को महिला दिवस बनाया जाता है, सभी को पता ही है। इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी, मैं बोल देता हूँ, थिंक इक्वल, क्या थी? लिख लीजिए आप, थिंक इक्वल, बीइंग स्मार्ट, इनोवेट फॉर चेंज। थिंक इक्वल, 8 मार्च महिला दिवस पर, थिंक इक्वल, बीइंग स्मार्ट, इनोवेट फॉर चेंज। ठीक है, तो चलिए ये हो गया आपका क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय कौन थे? स्टैटिक चल रही है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। भारत रत्न, भारत रत्न से सम्मानित पहले भारतीय कौन थे? देखिए, भारत रत्न की स्थापना यानी कि शुरुआत कब से हुई? 1954 से, और 1954 को ही डॉक्टर सर्वपल्ली राधा कृष्णन, ये हमारे पहले कौन थे? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इस टाइम कौन है? रामनाथ कोविंद जी। सर्वपल्ली राधाकृष्णन को पहला भारत रत्न मिला था, और ये पहले व्यक्ति थे यानी कि मेल पर्सन जिन्हें भारत रत्न मिला। महिलाओं की अगर हम बात करें, 1971 में इंदिरा गांधी जी को पहला भारत रत्न मिला 1971 में। ये हमारी प्रधानमंत्री रह चुकी है, ये हमारी कौन रह चुकी है? प्रधानमंत्री रह चुकी है। और उसके बाद अभी 2019 में 3 इंपोर्टेंट हस्तियों को भारत रत्न मिला है। किन्हें? प्रणब मुखर्जी जो हमारे
नानाजी देशमुख, नानाजी देशमुख और भूपेश हजारिका। किसे? भूपेश हजारिका, नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी। 1966 में मरण उपरांत, यानी कि मरने के बाद जो भारत रत्न सबसे पहले मिला वो किन्हें मिला? लाल बहादुर शास्त्री जी को। 2 अक्टूबर को इनका जन्मदिन भी था, लाल बहादुर शास्त्री जी को। ठीक है। और 1990 में किसे दिया था? भीमराव अंबेडकर को, भीमराव BR अंबेडकर जी को 1990 में दिया गया था। 1980 में मदर टेरेसा को दिया गया था। क्या? भारत रत्न। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट हो गया आपका, सारे आप नोट कर लीजिए। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। देखिए, बैंक के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। 1-2 क्वेश्चन ही आएंगे, अगर आएगी तो इकोनॉमिक्स से। अगर इकोनॉमिक्स से आपका NTPC में 1-2 नंबर का आता है तो बैंक के बारे में थोड़ा सा पूछ लेता है। 1900 सबसे पहला बैंक 1770 में बैंक ऑफ हिंदुस्तान, बैंक ऑफ हिंदुस्तान सबसे पहले भारत में आया। उसके बाद 1925 को 3 बैंकों का मर्ज होकर इंपीरियल बैंक, 3 बैंकों का मर्ज होकर इंपीरियल बैंक की स्थापना हुई। उससे ही 1955 को SBI का गठन हुआ। मतलब जो इंपीरियल बैंक था 1955 को उसका नाम क्या कर दिया? SBI। ठीक है। RBI की बात करते हैं। RBI 1934 एक्ट, RBI एक्ट 1934 के तहत 1935 में 5 करोड़ के मानदेय पर RBI का गठन हुआ। और RBI के हेड कौन है इस टाइम? शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। कौन है? शक्तिकांत दास। ठीक है। और मनमोहन सिंह 13वें हमारे RBI के गवर्नर थे, RBI के गवर्नर। ठीक है, ये हो गया बैंक के बारे में थोड़ा सा। अब बात करते हैं थोड़ा सा नोबेल प्राइज के बारे में। नोबेल प्राइज के बारे में देखिए, नोबेल प्राइज क्या था? 1867 में अभी नोबेल प्राइज चल भी रहे हैं। 1867 में अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट की खोज की थी। और उसी के ही जब वो उनकी डेथ हो गई 1893 में, उन्हीं के ही याद में एक 1901 से नोबेल प्राइज की शुरुआत हुई। और नोबेल प्राइज हमारा देना शुरू किया गया पूरे वर्ल्ड में। और ये कौन देती है? ये देती है आपकी स्वीडन की जो हमारी कॉलेज है, साइंस कॉलेज, टेक्निकल कॉलेज, वो देता है। और नॉर्वे की सांसद देती है, नॉर्वे की सांसद देती है। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो,
और स्वीडन की स्टॉकहोम, ये हमें नोबेल प्राइज देती है। 1913 में एशिया, भारत में ही नहीं, 1913 में पहला जो नोबेल प्राइज मिला वो किसे मिला? रविंद्रनाथ टैगोर। किसे दिया? रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया। और 1979 में मदर टेरेसा को नोबेल प्राइज दिया गया था शांति के क्षेत्र में। ठीक है, उसके बाद जो हम बात कर रहे थे कि एक क्वेश्चन और है, सीवी रमन विज्ञान के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में कब दिया गया? 1930 में उन्हें नोबेल प्राइज दिया गया। तो ये हो गया आपका नोबेल प्राइज से रिलेटेड। काफी कुछ इसमें जानकारी आपको हो रही होगी। ठीक है, तो एक क्वेश्चन और लेते हैं हम। पूर्व का वेनिस किसे कहा जाता है? पूर्व का वेनिस किस शहर को कहा जाता है? ये है आपका, देखिए पूर्व का वेनिस किसे कहा जाता है? पूर्व का वेनिस कोचीन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? कोचीन को कहा जाता है। और धरती का स्वर्ग, धरती का स्वर्ग किसे कहा जाता है? कश्मीर को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? कश्मीर को कहा जाता है। हैदराबाद को कहा जाता है हाईटेक सिटी। ठीक है, हाईटेक सिटी हैदराबाद को कहा जाता है। और बेंगलोर, बेंगलोर को कहा जाता है फूलों का बगीचा, फूलों का बगीचा या इलेक्ट्रॉनिक्स का शहर, इलेक्ट्रॉनिक्स का शहर। एक क्वेश्चन वो लेते हैं अभी, एक क्वेश्चन हो रहा है आपका, सिल्वर क्रांति किससे संबंधित है? देखिए सिल्वर क्रांति की हम बात करते हैं, सिल्वर क्रांति किससे संबंधित है? सिल्वर, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही। सिल्वर क्रांति किससे संबंधित है? कपास उत्पादन से। किससे? कपास उत्पादन से सिल्वर क्रांति संबंधित है। और श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? दूध से। श्वेत क्रांति। गोल क्रांति आपकी आलू से संबंधित है। गोल क्रांति आपके आलू से संबंधित है। और रजत क्रांति किससे संबंधित है? रजत क्रांति आपकी संबंधित है अंडे से। किससे संबंधित है? अंडे से। ठीक है, ये हो गई आपकी कुछ महत्वपूर्ण क्रांति। उसके बाद बात करते हैं कुछ नेशनल पार्क के बारे में। किसके बारे में? नेशनल पार्क। देखिए नेशनल पार्क एक क्वेश्चन था पिछले ग्रुप डी के पेपर में आया हुआ भी है, पिछली शिफ्ट में। ये था दांचीग्राम नेशनल पार्क कहाँ पर है? दांचीग्राम नेशनल
पार्क। दांचीग्राम नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेश्चन। हैमिश नेशनल पार्क भी जम्मू कश्मीर में ही है। ये इंपोर्टेंट है आने वाले पेपरों के लिए, ठीक है। एक क्वेश्चन और बनता है, राजस्थान में अगर हम नेशनल पार्क की बात करते हैं तो कौन कौन से हैं? सरिस्का और रणथंभौर। कौन सा? सरिस्का और रणथंभौर। रणथंभौर, सरिस्का और रणथंभौर। उत्तराखंड की बात करते हैं। उत्तराखंड में राजाजी नेशनल पार्क, नंदा देवी नेशनल पार्क, और एक और इम्पोर्टेंट जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, और एक और था मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में क्या है? पेंच, पन्ना और कान्हा नेशनल पार्क। एक और था असम में। असम में कौन सा है? असम में है आपका मानस। इंपॉर्टेंट, मानस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये हो गए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में है आपका दुधवा नेशनल पार्क। एकमात्र नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश में आपका। कौन सा? दुधवा नेशनल पार्क, ठीक है। दुधवा नेशनल पार्क। दुधवा नेशनल पार्क। उसके बाद अब ये बात हो गई नेशनल पार्क की। अब बात करते हैं कुछ संबंध, एक दूसरे से आपसे संबंध किसका किससे है। देखिए एपीकल्चर, अगर मैं इंग्लिश में लिखूंगा तो ये अच्छा रहेगा। एपीकल्चर किससे संबंधित है? मक्खी पालन से एपीकल्चर संबंधित है। मत्स्य पालन किससे संबंधित है? पीसी कल्चर। मत्स्य पालन किससे संबंधित है? पीसी कल्चर से। और शहरी कल्चर किससे? रेशम उद्योग से, यानी कि रेशम उत्पादन से। और कपास उत्पादन, यानी कि फूलों के अध्ययन को, कपास नहीं, फूलों के अध्ययन, ये इंपॉर्टेंट है। फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी। क्या कहते हैं? पोमोलॉजी कहते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट आपका है क्या? झीलों के अध्ययन को, झीलों के अध्ययन को लिम्नोलॉजी कहा जाता है। लिम्नोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका संगठन, मैंने आपको बताई दिए हैं। नेशनल पार्क आपकी हो गई है, ठीक है। अब थोड़ा सा बात करते हैं किसके बारे में?
देखिए थोरियम की बात करते हैं। थोरियम, थोरियम किस राज्य में सबसे ज्यादा है? थोरियम है आपका, थोरियम किस राज्य में है? केरल में। किसमें? केरल में। यूरेनियम झारखंड में। यूरेनियम झारखंड में। और अगर मैं बात करता हूं राजस्थान में, राजस्थान में क्या है? सीसा और जिप्सम। सीसा और जिप्सम और लिग्नाइट। लिग्नाइट जो अयस्क है वो कहां पर है आपका? लिग्नाइट तमिलनाडु में। ये सबसे ज्यादा की बात हो रही है, लिग्नाइट तमिलनाडु में आपका है। ठीक है, एक क्वेश्चन और लेते हैं उसके बाद, बहुत ही अच्छा। उसके बाद क्वेश्चन है कि जापान में गिराए गए जो परमाणु बम थे, जापान में गिराए गए जो परमाणु बम थे उनका क्या नाम था? देखिए 2 परमाणु बम गिराए गए थे, 6 अगस्त और 9 अगस्त को। ठीक है, 9 अगस्त के बाद इन्होंने, किसने? जापान ने 12 अगस्त को सरेंडर कर दिया था। इसकी वजह से और परमाणु बम गिराने की आवश्यकता नहीं हुई। नहीं तो अमेरिका, किसने कहे थे? अमेरिका का जो एक और विचार था, एक और जो टारगेट था वो 19 अगस्त को गिराने का था, परंतु उससे पहले इन्होंने सरेंडर कर लिया था। ठीक है, तो जो 6 अगस्त को परमाणु बम गिराया गया था, उस टाइम पे अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? हैरी टरमैन। उस टाइम पे हैरी टरमैन, और इसका नाम था लिटिल बॉय। लिटिल बॉय, और इसका नाम था फैट बॉय। लिटिल बॉय और फैट बॉय। और जो परमाणु बम गिराए गए थे उनमें, जो परमाणु बम हमारे गिराए गए थे उनमें बहुत ज्यादा जापान को हानि देखने को मिली थी। ठीक है, तो ये था परमाणु बम के बारे में थोड़ा सा। 9 अगस्त को लिख लेना, कहां पर गिराया गया था? नागासाकी में। और ये गिराया गया था हिरोशिमा पर। हिरोशिमा पर। तो ये हो गया परमाणु बम के बारे में। ठीक है, तो एक लास्ट क्वेश्चन हम करते हैं, फिर हम वीडियो को ओवर कर देंगे। लास्ट क्वेश्चन है आपका, चिल्का झील। क्या है लास्ट क्वेश्चन? चिल्का चिल्का झील कहां पर है? चिल्का झील, चिल्का झील है हमारी उड़ीसा में। उड़ीसा में। लोनार झील, एक लोनार झील है हमारी। लोनार झील, लोनार झील कहां पर है हमारी? लोनार झील पड़ती है हमारी महाराष्ट्र में। कहां पर? लोनार झील कहां पर है? महाराष्ट्र में। और जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में 2 इंपोर्टेंट झील पड़ती है हमारी। मानस और शेषनाग। मानस और शेषनाग। और तमिलनाडु में, तमिलनाडु में इंपोर्टेंट झील पड़ती है हमारी बहुत ही, क्या नाम है उसका? पुलिकट झील।
क्या नाम है उसका, पुलिकट झील। ठीक है, तो ये हो गए आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये हमारा पार्ट 1 था, इसमें बहुत सारे आपको क्वेश्चन देखने को मिले जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे एनटीपीसी में और ग्रुप डी में आने के लिए। तो हमारा जो ये चैनल है एग्जाम वॉर, प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।